हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए ऑल इन वन चैनल को, साथ ही दबाइए बेल आइकन को, जिससे आपको मिलते रहेंगे नए नए नोटिफिकेशन होने वाले वीडियोज़ के लिए। और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। आजा मकान बंद रहता थी क्या भाई जी? खुला ही मकान खुला रही बंद रही।